साथ ही हैं हमारे अपने प्रदीप भंडारी। हाँ प्रदीप जी, आपके नंबर्स पे हो रहा है सब ये, आपके नंबर से बौखला रही है विपक्ष। आपके नंबर्स के बाद तो उपेंद्र कुशवाहा कह रहे हैं भाई खून खराबे के लिए तैयार हो जाएं। प्रदीप देखिए, आप ही से शुरू करते हैं। ऐश्वर्या जी मेरे को एक चीज बताइए, अगर ये नंबर्स गलत होते तो विपक्ष शांत बैठता, 23 तारीख का इंतजार करता, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता। ईवीएम की बात इसलिए हो रही है, इलेक्शन कमीशन को अटैक इसलिए किया जा रहा है क्योंकि विपक्ष को उसके दिल के अंदर पता है कि भाई हम ये चुनाव हार रहे हैं, इसलिए हार का ठोपड़ा किस पे तोड़े। मुझे बताइए, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ बायपोल पे तो कभी इलेक्शन कमीशन के सामने धरना नहीं किया, पर आज जब पता है कि नतीजे ही आने वाले हैं तो पहले से ही कह दो कि भाई इलेक्शन कमीशन बिकी हुई है। ये पूरा ट्रेंड है। तो मुझे लग रहा है कि ऐसी जो सोच है ये दिखा रही कि जो हमारा एग्जिट पोल है सही होने वाला है। बिल्कुल, जो जन की बात का एग्जिट पोल है, जितने भी हैं 1998 सर आपने अज्यूम किया था कि ये सब जो भी दिल्ली के पोस्टर्स की बात कर रहे हैं उसको छोड़िए। आप दिल्ली के पोस्टर्स बता दूं आप, पब्लिक का सर्वे हुआ, जो उत्तर प्रदेश में सी वोटर सीएलपीएस डीआरएस ने ये कहा था कि भारतीय जनता पार्टी की 2017 में सरकार नहीं आ रही है। मतलब की बात कर रहा हूँ, वो भी असम्पशन सैफ को जवाब दे रहा है प्रशांत। गलत थे। आप मुझे जवाब दीजिए, आप मुझे बताइए। अप्रैल में हमने बोला 300 सीट, हमने 14 में से 13 एग्जिट पोल सही करे, हर आपके जब पोल तक सही करे, हमने कांग्रेस तक की जीत बताई, 14 में से 13 बार बोला, हमने अप्रैल के अंदर बोला कि एनडीए जो है आगे आएगी, तब आपको समझ में नहीं आया। मैं बताता हूं, आप फॉलो करेंगे। जब मध्य प्रदेश में हमने आप जो टेप सुनिए मध्य प्रदेश मैं आपको बता रहा हूं, मौका चाहूंगा। सुनिए हम लोग घूमे। आप क्या कहते हैं चैनल पे? सुनिए, आप क्या चैनल कहेंगे? आप चैनल पे कह दीजिए आप 100% जो है बोलिए एक्यूरेट प्रेडिक्शन करते हैं। हम बोलेंगे कि हमने 14 में से 13 बार एक्यूरेट किया है। बोलिए और आप बोलिए 14 में से 13 बोलिए, आप बोलिए 14 में से 13 आपने खुद मान लिया। अब आप बोलिए, अब आप बोलिए, कोई भी देश में, मैं बता रहा हूं, आप बताइए, आप सुनिए, देश में कोई सर्वे एजेंसी जब आज ये बोलने के लिए तैयार नहीं है कि वो 100% अपनी प्रेडिक्शन सही देती है। सुनिए मेरी बात, आपने सवाल पूछा और मैंने आपकी बात का जवाब दिया। प्रदीप ये बताओ यार, तुमने नंबर दिए, सारे नंबर दिए, एक एक सीट के, 1 मिनट में तुमने 3-3 सीट बताई, जीतेगा या हारेगा कैंडिडेट पार्टी के साथ, और यहाँ ये बोलते हैं कि क्या शस्त्र उठाएंगे। क्या है ऐश्वर्या जी? मुझे लगता है कि विपक्ष जो है आज पहली बार ये देख रहा है, उनको लगा था कि सैफ और ये सबको लग रहा था कि 2014 के बाद से हम गठबंधन कर लेंगे, 1990 की दशक की राजनीति के आधार पे वोट शेयर एडिशन कर लेंगे और कहीं ना कहीं हम सत्ता में आ जाएंगे। पहली बार कितने परसेंट वोट बढ़ा है मध्य प्रदेश, सैफ आप वोट शेयर बताएंगे? 85% बाई इलेक्शन आप जो है भारतीय जनता पार्टी हारी है इस देश में, राजस्थान हारी, कर्नाटका हारी, दरअसल सच्चाई है ऐश्वर्या जी कि इस देश में 2014 के बाद से पिछले 30 सालों में पहली बार देश में प्रदीप को सुनिए, वोट शेयर बढ़ने का मतलब ये थोड़ा ही है कि आपके लिए जीत का संकेत है। वो बिल्कुल वोट शेयर बढ़ रहा है तो आपके लिए जीत है, ये आपने कैसे पहली बात तो इनको सब एक तो चीज इनकी प्लॉट बता दो। पहले तो इनको ये चीज नहीं समझ में आ रही कि वोट शेयर नहीं बढ़ रहा है, वोटिंग बढ़ रही है। क्यों नहीं समझ आ रही? इनको वोट शेयर अभी कैसे कैलकुलेट कर लिया? जब रिजल्ट आएंगे उसके बाद होगा। वोटिंग जब ज्यादा हो जाती है, वोटिंग और वोटिंग शेयर के बारे में वोटिंग बढ़ना, कंपैरेटिवली में 2019 आप सुनिए, आपने सवाल उठाया, मैं सर आप सुनिए, आप पहले सब लोग 2014-2019 में आप ये कह रहे हैं कि वोट शेयर बढ़ा है या घटा है? आप ये बता दीजिए। 2019 में वोट शेयर बढ़ा है घटा है? आप ये बता दीजिए। पहले क्लियर कर दूं। हाँ, 2019 में जो बीजेपी का वोट शेयर है वो 2014 के वोट शेयर से ज्यादा होगा। देखिए मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ के अंदर जब
भारतीय जनता पार्टी हारी थी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया था कि वी रिस्पेक्ट द मैंडेट ऑफ द पीपल। और यहाँ पे आप डिफरेंस देखिए कि जो विपक्ष है उसे अभी एग्जिट पोल आए, अगर विपक्ष मैंडेट तो आने दीजिए, अभी से कहा भाई मैंडेट आ जाएगा, आप चुनाव 2025 हो रहे हैं। प्रदीप, शुरू हुआ आपके नंबर से भाई, अब ये समाप्त होगा 23 को, जब आपके नंबर सही साबित होंगे या जो होगा। लेकिन चुनाव आयोग पे दबाव क्यों भाई? चुनाव आयोग कोई नहीं छोड़ा इन्होंने। मुंबई हाई कोर्ट बोल रहा है कोर्ट में जब वहाँ पे कोर्ट केसेस मनोरंजन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ईवीएम सेफ है। जवाब आएगा जब इलेक्शन कमीशन ने बोला था कि आइए आप ईवीएम को हैक करिए, तो फर्जी डब्बा लेकर राघव चड्डा गए थे। झूठी बातें करते हैं आप, झूठी बातें करते हैं। मध्य प्रदेश, राजस्थान, वीवीपैट काउंट होता है, वीवीपैट काउंट होता है, वीवीपैट काउंट होता है। जब हाईकोर्ट के एप्लीकेशन के बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट में गया था, सुप्रीम कोर्ट ने बोला था ईवीएम्स आर सेफ। इलेक्शन कमीशन ने मुंबई हाई कोर्ट, अरे हाईकोर्ट बढ़ाए कि सुप्रीम कोर्ट बढ़ाए? फालतू की बातें करते हो, संविधान के बारे में पता नहीं है, फर्जी स्टूडियो बात करते हो। इलेक्शन कमीशन में जब गए तब बात नहीं कर पाए। इंडियन ईवीएम अलग है। बोला तो है, आपके नेता लंदन जाकर हैकाथॉन की बातें कर लेते हैं, इलेक्शन कमीशन के सामने जा नहीं पाते। ठीक है, सुनिए ना, सुनिए वहां से भी, मुंबई से भी अरुण बख्शी भी जैसे कि बंगाल में बूथ कैप्चरिंग होती है, वो बूथ कैप्चरिंग के दौर पे जाना चाहते हैं। बॉम्बे हाई कोर्ट में केस रजिस्टर है, 116 करोड़ की कितनी चाहूंगा कि ये जो बात कर रहे हैं, नहीं ये झूठ नहीं चलेगा। मैं कहूंगा कि अडवाणी की महाभारत यूं ही जारी रहेगी 23 तारीख तक। हमको पता है कि हमने सही कहा है, हमको पता है कि इलेक्शन कमीशन 23 तारीख के बाद बहुत से लोग रण छोड़ेंगे। 23 तारीख का इंतजार है।